अस्सलाम वालेकुम जी। ये देखें, ये टोयोटा 1DR हाइलुक्स का टाइमिंग, ये पोजीशन है केन्स की। ठीक है, दोनों का आमने सामने है। ठीक है, तो इसका ये टाइमिंग मार्क है और इस केम का ये वाला, और नीचे से ये देखिए, ये ओके। अब हम नंबर वाइज इसकी ये कुर्सियाँ लगाएंगे। ठीक है, आई वाली जो है ना फ्यूल इंजेक्टर वाली, वो इस साइड पे आएंगी, ये साइड पे। ओके, ये 3 इधर आएगी। और ये वाली जो है एग्जॉस्ट, वो इस साइड पे आएंगी, सलेंसर वाली साइड पे। ये सलेंसर वाली साइड है, ये एग्जॉस्ट वाली साइड पे आएंगी। ये 3 है। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह जी, टाइमिंग चेन लग चुकी है। टाइमिंग चेन